Hi guys, so I'm gonna share with you another what I eat in a day. In breakfast I had this paratha with आलू मटर की सब्जी. हस्बैंड का लंच पैक करते करते मुझे भी भूख लग गई थी तो मैंने भी पराठे बनवा लिए थे. ये पराठे एक्चुअली मम्मी ने बनाए थे, बहुत टेस्टी बनाती है. एंड आई एट राजमा चावल इन लंच. सावन चल रहा है तो हम लोग भी वेज खा रहे हैं. एंड उसके बाद स्वीट क्रेविंग हुई तो आई हैड दिस पेस्ट्री, रेनबो पेस्ट्री. जितने कलर्स उतने इसकी, मतलब ये बहुत टेस्टी है. यूजुअली मैं पेस्ट्री ज़्यादा नहीं खाती और शाम को बारिश देख के चटपटा खाने का मन कर रहा था तो आई मेड दिस पनीर पकोड़ा और आलू के पकोड़े बनाए थे. और ये जो चाय है नॉर्मल चाय मत समझना, लेमन ग्रास टी है. सो हाउ आई एंजॉय माई डे. बाय बाय गाइस.